भाग छोटे अभिलाष बड़ो, करऊँ एक विश्वास। पै सुख सुने सुजन सब, खल करे उपहास। सियापते रामचंद्र पद ल्यो शरणम, शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होएत मोरा, काक कहें कल कंठ कटोरा। हंसें बकदा दुर चातकहीं, हंसें मलिन कल बिमल बतकहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोय तो कठोर ही कहा करते हैं। जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक न राम पद नेहू, तिन कहाँ सुखद हास रस एहू। भाषा बनित बोरे मते मोरी, हसे बेजोग हसे नए कोरी। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि बोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु प्रदपि तेन सामुजनी की, तेनय कथा सुन लागे अपी की। हरे हर पद रते मते न कोतर की, तेन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें न तो प्रेम प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, जिनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी, जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है, और जिनकी बुद्धि कृत्य के करने वाली नहीं है, जो श्री हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जानी, सोने आए सोजन सराय जुबानी। कबे न हो नए बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ, न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकित नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कपित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचनाएं, भावों और रसों का अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिख कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। बनित मोरे सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुने हैं सुमित, जिनके विमल विवेक। सियापते रामचंद्र पद ल्यो शरणम, करे हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है
उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जय जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। भनित विचित्र सुख बेकृत जो, राम नाम बिनु सोह न सोहु। वेदो बदनी सब बाते सवारी, सो अन बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित को कबे कृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहां सुनए बुध ताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कुंकवी की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश के अंगित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते हैं और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। जदपि कबित रस एक नाई, राम प्रताप प्रकट माई। सोई भरोस मोरे मन आवा, के न सुसंग बड़पन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। धूमऊ तजे सहज करवाई, अगर प्रसंग सुगंध बसाई। बनित बदेश वस्तु बलि बरनी, राम कथा जल मंगल करनी। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगल करन कलिमल हरन, तुलसी कथा रघुनाथ की। गते कूर कविता सरित की, जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सो जसो संगत बने भले हुए, सो जन मन भावनी। भाव अंग भूते मसान की, सुमिरत सुहावन पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी यह बद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागै अते सबई मम, बनित राम जस संग।
तारो विचारो के करैं को वंदे अमलय प्रसंग सियापते रामचंद्र पादल्यो शरणं शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवं सुदशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विरद संभारी हरौ नाथ मम संकट वारी।